मिठू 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 रोटी रोटी मिठू बेटू चित्रकोटी दूध रोटी। मम्मी राधे राधे। हेलो दोस्तों, क्या आपका तोता अभी तक पढ़ना नहीं सीखा है? तो आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि आप अपने तोते को सही तरीके से कैसे पढ़ा सकते हैं। तो वीडियो को पूरा देखें, तभी आपका तोता पढ़ना सीखेगा, नहीं तो नहीं सीख पाएगा। मैं आपको 7 से 8 टिप्स दूंगा, तो आप उसे पूरा ध्यानपूर्वक सुनें, तभी आपका तोता पढ़नेगा। तो सबसे पहले आप अपने तोते को इस तरीके से हाथ में लेना सिखाएं, ठीक है? और उससे सिर पर कुछ इस प्रकार खिलाएं, जैसे मैं अभी खिला रहा हूँ। मिठू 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 चित्रकोटी दूध रोटी। तो उसे बहुत अच्छा लगेगा। और आप अपने तोते को दिन में कम से कम 7-8 बार मिर्ची खिलाएं, हरी 2-2। अगर आपके पास हरी मिर्च नहीं है तो आप लाल मिर्च भी खिला सकते हैं। और अपने तोते को पिंजड़े पे काला कपड़ा ढककर उसे बाहर से कुछ इस प्रकार बुलाएं, जैसे मैं अभी बुला रहा हूँ। मिठू बेटू चित्रकोटी दूध रोटी। ये मम्मी मिट्टू को रोटी दो, मम्मी मिट्टू को रोटी दो, मम्मी। तो मिट्टू बार बार वही शब्द को बुलाने लगेगा। मिट्टी ये मिट्टी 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 मिट्टी। मम्मी मिट्टू को रोटी दो। आप अगर मिट्टू आपका नाम लेने के लिए सिखाना चाहते हो, तो आप अपना नाम मिट्टू के पास जाकर बार बार बोलो। जैसे मेरा नाम सुजीत है, तो मैं मिट्टू के पास जाकर उसे सुजीत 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 दिन में कम से कम 10 से 12 बार डेली बोलता हूँ। तो मिट्टू मेरा नाम लेने लगा है। आप मेरी पिछली वीडियो को देख सकते हैं, लाइव पर भी जाकर देख सकते हैं, मिट्टू मेरा नाम लेता है। आप पुरानी वीडियो मेरी देखो, कैसे मेरा नाम लेता है। सुजीत, बिट्टी, मिट्टू, गुड मॉर्निंग, राधे राधे, यह सब कुछ बोलता है, लाइव पर बोलता है ना मिट्टू? मिट्टू बेटू चित्रकोटी दूध रोटी। तो दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करो।